हेलो गाइस और वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हम निकल रहे हैं आज इस बाइक का सेकंड सर्विसिंग कराने के लिए और यहाँ आ जाता है अपना हाईवे और हम लोग अभी हेड्स करेंगे टुवर्ड्स सिलचर। और आज बहुत गर्मी है गाइस। यहाँ से स्टार्ट होता है अपना एक्चुअल हाईवे, थोड़ा फाइन क्वालिटी वाला। जो पीछे का हाईवे, जिस हाईवे से हम चला के आया वो अभी मतलब अंडर मेंटेनेंस पे है, बट ये वाला यहाँ से कंप्लीट हो जाता है, तो इसीलिए यहाँ से चलाने का अलग एक फन है। हिमालयन 450 या गोरिल्ला ये सब का 4 स्टिक होता है और जब लास्ट स्टिक पे आ जाता है वो कब ख़त्म होगा आप लोग को पता नहीं चलेगा। ये वाला सीन है हिमालयन 450 और गोरिल्ला का साथ। ये रहा अपना गांव का गैस स्टेशन। अभी थोड़ा आगे से स्टार्ट होगा कॉर्नरिंग का रास्ता और हिमालयन 450 का जो रियर टायर है वो थोड़ा बड़ा होने का कारण ऐसा कॉर्नरिंग पे ज़्यादा बेटर है ESD से कंपैरिजन में। और गाइस चेक आउट द एग्जॉस्ट नोट। पीछे का थोड़ा फ्लैट टायर होने के वजह से हिमालयन 450 का एडवांटेज है ESD के ऊपर। और जो पावर है गाइस, लो एंड टॉर्क भी बहुत अच्छा है हिमालयन 450 का। वो सब के बारे में तो क्या ही बात करें, आप लोग को तो पता ही होगा क्योंकि ये बाइक लॉन्च होते हुए बहुत महीना हो चुका है और आई एम डैम श्योर आप लोग ने बहुत सारा रिव्यू वीडियोस पे देखा भी होगा। जैसे कि अभी 5th गियर पे हम दोनों क्रूज़ कर रहे हैं विद पिलियन बाइक का ओनर के साथ एट 65 स्पीड में, और बाइक थोड़ा भी स्ट्रगल नहीं कर रहा है 5th गियर पे। इसका एग्जॉस्ट नॉट भी पूरा बढ़िया सा आ रहा है और DB किलर नहीं खोला है। अगर DB किलर खोलेगा तो और भी लाउड हो जाएगा। और आज बहुत ही ज़्यादा विंडी है ये वाला पार्ट में। ये एरियाज़ पे ज़्यादातर विंडी ही होता है बट आज कुछ ज़्यादा ही विंडी है और हिमालयन से मैं लीन करके चला रहा हूँ अभी। क्या फील है। आप लोग को मैं ये वाला पार्ट दिखा रहा हूँ, ज़्यादातर मैं सिलचर का पार्ट नहीं दिखाऊंगा क्योंकि बहुत गर्मी हो जाएगा वहाँ पर और ट्रैफिक पे तो क्या ही चलाना गाइस। वैसे भी ये ऑफ रोड वाला बाइक है तो ट्रैफिक में दिक्कत सा होने से भी मैं ब्लॉग नहीं बनाऊंगा आज। बस ये वाला पार्ट में दिखा रहा हूँ आप लोग को। हमारा यहाँ पे ट्विस्ट एंड टर्न्स भी ज़्यादा है इसीलिए। और हिमालयन 450 पे गाइस स्पीड बहुत ही जल्दी पकड़ता है बिकॉज ये बहुत फास्ट मशीन है। इस बार का हिमालयन पहले जैसा नहीं है, इस बार का हिमालयन बहुत अलग है। यहाँ पर लीन करेंगे हिमालयन। यहाँ पे लीनिंग बहुत बढ़िया सा होता है। आजकल क्या है ना गाइस, ज़्यादातर जो सिलचर का लोग हैं हमारा इस तरफ से बहुत आता है यानी कि डिमा हासाव पे, और यही जो रोड है वो आप लोग अगर रिवर्स पे आओगे तो डिमा हासाव पे एंट्री करोगे, जैसे कि हमारा हाफलंग हो गया और बहुत सारा जगह। और इसी साइड से आप लोग गुवाहाटी पे जा सकते हो। अगर स्पोर्ट बाइक होता तो मैं और दबाता, लेकिन सामने का टायर जो है वो तो सेम ही है 90/21, इसीलिए उतना कॉन्फिडेंट नहीं आता है। बस रियर व्हील थोड़ा बड़ा है इसीलिए काइंड ऑफ लाइक कभी कभी कॉन्फिडेंट आ जाता है, बट मोस्ट ऑफ द टर्निंग्स पे थोड़ा ब्रेक मारना पड़ेगा आपको क्योंकि सामने का छोटा है ना। और गाइस प्लीज़ एक्सक्यूज़ करना अगर विंड ब्लास्ट ज़्यादा हो रहा है तो आई कैन हेल्प। आज हवा भी बहुत तेज़ है वैसे भी और कॉर्नरिंग पे भी फन है ये गाइड।
और गाइस ये बाइक देखने में बड़ा लगता है, बट आप लोग वाइल राइड करोगे इसको उतना फील नहीं होता है कि ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा है ऐसा टाइप का। मतलब ये लाइट वेट हो जाता है। हिमालयन 411 से तो बहुत ही ज़्यादा बेटर है। और ये बाइक का सबसे फेवरेट पार्ट जो है वो हो गया इसका एग्जॉस्ट। इसका एग्जॉस्ट का साउंड बहुत ही बढ़िया है गाइस। अगर आप लोग को भी ऐसा एग्जॉस्ट साउंड पसंद है और आप लोग को भी लगाना है, आप लोग ये वाला एग्जॉस्ट ट्राई आउट कर सकते हो। ये सूट करता है विद हिमालयन 450 और विद गोरिल्ला, क्योंकि एग्जॉस्ट का डिज़ाइन जो है वो पूरा सेम टू सेम स्टॉक वाला है। इसीलिए आप लोग इसको डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हो अपना बाइक पे विदाउट एनी क्वेश्चंस। ये हमारा हार्डेस्ट टर्निंग है और इस पर लीन करेंगे। मज़ा है ना यहाँ पे? वहाँ पे सबसे खतरनाक वाला टर्निंग होता है। मतलब जैसे कि आप लोग जब सिलचर तरफ जाओगे ना तो सबसे हार्डेस्ट टर्निंग वही होता है, और वहाँ पे लीन करना सबसे फेवरेट पार्ट है मेरा। एक्चुअली गाइस हम लोग अभी आगे बढ़ रहा है। आज इस बाइक का सेकंड सर्विस होने वाला है इसीलिए। और विजय भाई ने बोला हमें इसके साथ चलने के लिए शोरूम पे, तो हमने सोचा चलो निकल जाते हैं। वैसे भी बहुत दिन हो गया घर पे ही बैठा हुआ, क्योंकि सिक्किम राइड से वापस आने के बाद मैं निकला ही नहीं हूँ। एकदम भी पूरा रेस्ट कर लिया, कुछ ज़्यादा ही चला लिया था हमने लास्ट टाइम पे। और लास्ट टाइम का राइड पे अपना जो नसीब था वो बहुत ही ख़राब था गाइस। क्या कुछ नहीं हो रहा था आपका राइड पे। और आप लोग को अगर फुल स्टोरी जानना है तो आप लोग हमारा ब्लॉग चेकआउट कर सकते हो, हमारा पुराना ब्लॉग्स पे। गाइस मैं अभी सिंस हाईवे पे चला रहा हूँ, तो मैंने नोटिस किया कि हिमालयन पे 89, 90, 95 ऐसा स्पीड में वो स्पीड वाला फील नहीं आता है, क्योंकि बाइक बहुत बल्की है और इसका क्रूजिंग कैपेबिलिटी ज़्यादा है। इसीलिए तो मैंने विजय भाई को बोला कि चलो मैं 130 छूने की कोशिश करता हूँ। जस्ट एक बार छू के डाउन कर दूँगा बस एक टेस्ट के लिए। तो विजय भाई ने हाँ कर दिया, तो थोड़ा आगे से मैं स्टार्ट करूँगा। ठीक है, आप लोग के साथ एक्सपीरियंस शेयर करूँगा। अगर आप लोग को स्पीडोमीटर दिखाई नहीं देता है तो आप लोग मान लेना कि मैंने 130 पे ही स्लो डाउन किया है। ठीक है गाइस, तो अभी स्टार्ट करते हैं यहाँ से। मुझे ये देखने का मन कर रहा है कि हिमालयन 450 130 के स्पीड में कैसा फील होता है, ये KTM को कैसा हराता है। मैं भी ज़रा देखूँ इसमें कितना दम है। 103, 6, 8, 11, 14, 17, 18, 20, 22, 25, 27, 28, 29, 30। मैंने 130 पकड़ दिया और स्लो डाउन कर दिया। आई कैन फील द स्लाइड हीट ऑन माई लेफ्ट लेग, बट हवा तेज़ होने के कारण उतना फील नहीं हो रहा है। लेकिन जब भी मैं बाइक स्लो करता हूँ थोड़ा सा फील तो आता है। इस बाइक पे एक रॉयल एनफील्ड का सिग्नेचर साउंड है जो इस एग्जॉस्ट लगाने के बाद फील आ रहा है। उसके पहले ये बाइक का साउंड थोड़ा स्पोर्ट बाइक वाला टाइप का था। हम रोक रहा था उसको, वो आ ही गया इस तरफ। और यहाँ से हम लोग को वेलकम करता है सिलचर विद हैवी जंप एट द फ्रंट। और अभी ही जान लेंगे कि इस बाइक को सिटी में हैंडल करना कितना मुश्किल होता है। अभी मुझे फील आ रहा है बाइक का इंजन हीट हो गया और गरम गरम हवा मेरा पैरों पे फेंक रहा है। राइट मेरा टोस पे। वैसे भी हमने फ्लिप फ्लॉप्स लगा के आया ऊपर से आज। तो आज ट्रैफिक थोड़ा सा कम है, नहीं तो यहाँ पे दूसरा दिन में तो चलने के लिए भी रास्ता नहीं होता है। बाइक से इतना स्पीड में क्रूज़ करना तो दूर का बात है।
यहाँ पे हाईर स्पीड जो होता है वो 20 है यूजुअल डेज पे। अगर ये छोटा रहता तो फट फट करके घुसा देता, क्योंकि इसका पिकअप तो बहुत अच्छा है, बट इसका वेट और इसका साइज़ बड़ा होने के कारण थोड़ा सा सोच समझ के चलाना पड़ता है। बाप रे, कैसे कैसे आदमी है, उसको बस पीछे देखना है, मतलब आगे से गाड़ी छोड़ो चलेगा, मतलब उसके लिए ना पीछे देखता है। हाँ, उसके लिए खाली पीछे का रोड इमरजेंसी है, मतलब इम्पोर्टेंट है माने। इसीलिए गाइस मैं बोलता हूँ ना आप लोग को, सिलचार पे चलाने के लिए एक सिलचार वाला स्टाइल चाहिए होता है, नहीं तो बहुत धीरे से चलाओ, और दूसरा उपाय नहीं है। क्या कर रहा है अंकल, ना इंडिकेटर दे रहा है। मैंने बताया ना गाइस, इंडिकेटर सब सिर्फ सजाने के लिए होता है। यहाँ पर वो शाम के टाइम पे वो ब्लिपर मार के लेफ़्ट राइट वाला इंडिकेटर जलाने के लिए, बस वही काम के लिए होता है ज़्यादातर गाड़ियों में। सिलचार पे इंडिकेटर का कोई मतलब नहीं है। 3 hours later. तो गाइस अभी हम लोग सिलचार से निकल रहे हैं फाइनली। थोड़ा लेट हो गया क्योंकि यहाँ पे बाइक सेंटर पे हम लोग घुस गया था ये सामने का फॉग लैम्प्स को रिपोजिशन करने के लिए, और फाइनली जिस काम के लिए आया था वो काम हम लोग कंप्लीट कर देता है। और अभी हम लोग सिलचार के अंदर पे है, और यहाँ से अभी बाहर निकल रहे हैं हम लोग। और गाइस वीडियो ख़त्म करने के पहले मैं आप लोग को एक छोटा सा डिटेल दे देता हूँ। जैसे कि हिमालयन 450 का सेकंड सर्विसिंग का कॉस्टिंग आता है लगभग 1600 रुपया, और वो भी हम लोग चेन ल्यूब लिया और इंजन ऑयल चेंज किया, इसीलिए नहीं जाके बिल आया 1600 रुपया। तो आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो समथिंग अराउंड 1000 के अंदर होना चाहिए इसका सेकंड सर्विस कॉस्ट मेरे ख्याल से। और सर्विस के मामले में तो पॉकेट फ्रेंडली है 450, इवन फास्ट सर्विसिंग भी समथिंग अराउंड 1500 ऐसा ही कुछ था, और सेकंड सर्विस भी इंजन ऑयल चेंज करने के बाद भी समथिंग अराउंड 1600 ऐसा ही कुछ आया। यहाँ पर अगर मुझे जावा ESD का डिफ्रेंशिएट करना होगा रॉयल एनफील्ड से, तो रॉयल एनफील्ड का कॉस्टिंग सर्विस पे थोड़ा कम है, बट वही सेम रॉयल एनफील्ड जब बात पार्ट्स पे आता है तो बहुत एक्सपेंसिव हो जाता है। जैसे कि हिमालयन का आगे और पीछे दोनों का ब्रेक पैड्स आता है लगभग 6000 रुपया या समथिंग अराउंड 6500 ऐसे कुछ आता है, तो विच इज़ वेरी वेरी एक्सपेंसिव। तो वही बात है गाइस, एनफील्ड का सर्विस कॉस्ट तो कम होता है, बट पार्ट्स का प्राइस आजकल बढ़ा दिया गया है। तो वही बात है गाइस। और अभी सिंस रात भी हो चुका है, और गोप्रो का लो लाइट तो आप लोग को पता ही है इसका लो लाइट कितना ख़राब है। तो अभी हमको वीडियो ख़त्म करना होगा, जबकि अभी थोड़ी देर बाद आउटस्कर्ट हो जाएगा तो ये लाइट वाला एरियाज भी दिखाई नहीं देगा, तो तब में तो कुछ भी दिखाई नहीं देगा। इसीलिए गाइस फाइनली कंक्लूज़न पे आते हैं। कंक्लूज़न हो गया कि अगर आप लोग प्लानिंग कर रहे हो 450 बाई करने के लिए हिमालयन 450, तो आई थिंक सो दिस इज़ अ वेरी गुड बाइक, नाइस बाइक। हैवी दिखता है, बड़ा है, बट उतना हैवी है नहीं, फील नहीं होता है जब राइड करोगे तो। और ज़्यादातर लोग ने बोला है कि ये हिमालयन 450 हाइट वाला लोग के लिए है, ऐसा कुछ नहीं है गाइस। आप लोग का हाइट अगर 5.6 हो तब भी आप लोग चला पाओगे हिमालयन 450, बिकॉज हाइट से बात नहीं होता है, सब अपना हैंडलिंग और बैलेंस और स्किल्स मैटर करता है। वही बात है गाइस। तो अपना वीडियो को एंड करते हैं यहाँ पर ही, क्योंकि यहाँ से तो ख़त्म हो जाता है टाउन वाला एरिया। और मिलते हैं आप लोग के साथ हमारा दूसरा व्लॉग्स में अगले कंटेंट के साथ। टिल देन राइड हार्ड, राइड सेफ।